गाइस, दुनिया में एक से एक अतरंगी आर्टिस्ट है जो अपने अजब गजब के पेंटिंग स्टाइल के कारण फेमस हो जाते हैं। वैसे हमारे भारत के टाइपराइटर आर्टिस्ट हैं, नाम है गुरुमूर्ति, जिन्होंने 100 से अधिक पेंटिंग बनाए, वो भी एक टाइपराइटर से। वैसे तो गुरुमूर्ति पेशे से एक बैंकर थे और आर्ट उनका हॉबी था। उस वक्त वह एक अच्छे लेकिन असफल पेंटर थे। तभी उन्हें एक विचार आता है कि क्यों न टाइपराइटर का प्रयोग अपने आर्ट वर्क के लिए करें। लेकिन दोस्त, यह इतना आसान नहीं था, क्योंकि टाइपराइटर में कोई भी इरेज बटन नहीं होता, मतलब एक गलती और सब खत्म। लेकिन उन्होंने हार नहीं माना और बना डाले 100 से ज़्यादा पेंटिंग, वो भी सिर्फ एक टाइपराइटर की मदद से। उसके लिए उन्हें लोगों से बहुत सारा प्यार मिला और अब वह एक फुल टाइम टाइपराइटर आर्टिस्ट हैं।